क्या बड़े हो ना? हेलो फ्रेंड, आपका मैकेनिकल अरे बैलेंसिंग क्या पढ़े हो? क्या पढ़े हो उसका? ये उसका बैटरी इग्निशन सिस्टम, ये मैग्नेटिक इग्निशन सिस्टम। हाँ ये चला घूमता ठीक है है ठीक तो है। इसमें करंट इंड्यूस होता है। जिससे जब करंट इंड्यूस होता है तो चार्ज ये पावर से पावर आता है, ये चार्ज कर देता है। क्या समझे? समझे? ये देखो ये है, देखो कॉइल। look at this ये क्रैंक शाफ्ट से जुड़ा हुआ है। इसमें अरे पिस्टन जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं हमारे माध्यम से, ये देखिए, ये वाइंडिंग ये देखिए, ये वाइंडिंग है। ये वाइंडिंग होती है, वाइंडिंग से ये मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न होता है। ये आर्मेचर बना हुआ है, उस पे वाइंडिंग हुई है। बिल्कुल, ये आर्मेचर